तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एक मैंने रिसेंटली परचेज़ किया है गेमिंग हेडफोन है। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करें। दोस्तों देख सकते हैं, मैंने पहले डब्बे को खोल के देखा है। तो डब्बे के अंदर हमें ये गेमिंग हेडफोन का डब्बा मिलता है और उसके साथ ये रिसिप्ट मिलती है और उसके साथ हमें ये जो मेन गेमिंग का बक्सा हमें उसमें मिलता है। कॉस्मिक बाइट का मैंने परचेज किया है और मॉडल नंबर है GS410। तो चलिए हम इसको खोल के देखते हैं कि अंदर कैसा है। रेड कलर में मैंने मंगाया और इसके स्पेसिफिकेशन है वो हम इधर देख सकते हैं। ये इसके कुछ स्पेशल फीचर्स और इसकी प्राइस अराउंड मुझे 900 की गिरी है। तो मैंने इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, तो आपकी इसके डिस्क्रिप्शन में जाके परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं अंदर हमें मेन गेमिंग हेडफोन मिलते हैं और उसके साथ हमें एक यूज़र मैनुअल मिलती है जो इसमें कैसे यूज़ करना है। देख सकते हैं कि मोबाइल और टैबलेट में भी यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ पीसी में और लैपटॉप में भी कनेक्ट कर सकते हैं। और इसके साथ ये हमें वॉल्यूम अप एंड डाउन करने के लिए और इसके साथ ये पिन हमें मिलती है। तो आगे देखते हैं मेन यूनिट जो है। इस साथ देख सकते हैं कि ACB की ब्रांडिंग और ये मेटल फिनिश के साथ ये देख सकते हैं। और इसके साथ ये माइक के कंट्रोल के लिए ऑन ऑफ बटन ये इधर दिया है और ये वॉल्यूम बढ़ाने के लिए और कम करने के लिए और ये मेन पिन हमें मिलती है। और इसके साथ एक यूनिक फीचर है ये ऐसा कि हम इसके जो हाइट है या अपने हेड के अनुसार इसको एडजस्ट कर सकते हैं और जो कुशनिंग मिलती है वो कुछ ज़्यादा ही अच्छी है। और इसके साथ हमें एक 1 ईयर की वारंटी मिलती है और ये जो स्लाइड करने वाला हमें माइक मिलता है। और तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग वीडियोस लाता रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन बाय।